ठंडी आ चुकी है, मेथी भी आ गया है। मेथी की कढ़ी बनाइए इस तरीके से, कितना अच्छा बन के तैयार हुआ। सर्दी खांसी से छुटकारा पाइए। हेलो गाइस, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बबीता की रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मेथी की कढ़ी। तो मेथी की कढ़ी बनाने के लिए मैंने लिया हरी हरी मेथी और उसको अच्छे से साफ़ करके काट लेते हैं बारीक। इसी तरीके से कट कर लेना है। पहले मेथी को पूरा अच्छे से पत्तियाँ निकाल लेना, उसके बाद कट कर लेना है। इसी तरीके से सारी मेथी कट कर लेंगे हम। और मेथी में जो कड़वापन ना रहे उसके लिए मैंने मेथी के अंदर डाला थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ी देर के लिए रख देंगे, 3-4 मिनट के लिए, तो इसका कड़वापन निकल जाएगा। कभी भी मेथी बनाइए तो इसी तरीके से बनाना। और उसके बाद हम धो देंगे। मैंने एक चढ़ाया कढ़ाई में डाला तेल गरम हो चुका, डाला राई चटक गया है, जीरा, हींग। कढ़ी में थोड़ा हींग ज़्यादा डालते हैं जिससे कढ़ी की स्वाद बहुत ही अच्छे से आती है। और कढ़ी के अंदर डालने के लिए बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटी हुई मिर्च डाल के थोड़ी देर उसको भी चला लेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे मेथी को अच्छी तरीके से पका लेना है। इसी तरीके से चला देना है। अब इसके अंदर डालेंगे कटा हुआ टमाटर भी अच्छी तरीके से पका लेंगे। इसी तरीके से टमाटर को कट कर लेना है और इसके बाद इसको डाल देंगे। इसके अंदर डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, मैंने लिया बेसन में डाला छाछ मैंने लिया 500 ग्राम। दही भी आप ले सकते हो, दही और छाछ कुछ भी ले सकते हो। दही को अच्छी तरीके से फेंट लेना बेसन के अंदर। अगर आप छाछ ले रहे हो तो छाछ को भी थोड़ा सा डाल के इसको मिक्स कर लेना है। इसी तरीके से कढ़ी बहुत ही अच्छी लगती है और मेथी की कढ़ी हो तो 4 चाँद लग जाती है। तो मेथी की कढ़ी इस तरीके से ज़रूर बनाना सर्दियों में। कभी सर्दी नहीं होगी, खांसी नहीं होगी और स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा। एकदम खट्टी मीठी तीखी स्वाद आएगा। तो कढ़ी इस तरीके से ज़रूर बनाना आप लोग। इसी तरीके से चलाते जाना है। आप गाढ़ी खाते हो कि पतली, उस हिसाब से आपको पानी डाल देना है। तो हम लोग न ज़्यादा गाढ़ी खाते हैं न ज़्यादा पतली, तो हम लोग उस हिसाब से पानी डाल दिए हैं। क्योंकि ये पकता है तो मतलब गाढ़ी हो जाती है, इसके लिए मैंने पानी थोड़ा ज़्यादा डाला है। इसी तरीके से चलाते जाना है, नहीं तो ये गट्ठा पड़ जाएगा। और जब पक जाएगा तो उसके अंदर डालेंगे नमक। पकने के पहले नहीं डालना, नहीं तो कढ़ी फट जाती है। इसी तरीके से चलाते जाना है। पता है कढ़ी में बनाने से सबसे ज़्यादा मेहनत क्या लगता है? इसको चलाना बहुत पड़ता है। अगर आप चलाओगे नहीं तो एक जगह जमा हो जाएगा और एकदम गुठली पड़ जाएगी। इसलिए कढ़ी हमेशा चलाते जाना है। और कढ़ी पक चुकी है, मैंने 20 मिनट तक पकाया और इसके अंदर डाला हरी धनिया से टेस्ट बढ़ जाता है और देखने में भी अच्छा लगता है। अब इसको भी थोड़ी देर पका लेती हूँ, 2-4 मिनट के लिए।
और कढ़ी इसलिए ज़्यादा पकाते क्योंकि बेसन कच्चा रह जाता है, उसमें कच्चेपन का स्वाद आता है, इसलिए कढ़ी ज़्यादा से ज़्यादा पकाना चाहिए। तो देखिए गाइस कितना अच्छा बन के तैयार हुआ कढ़ी। अगर आपको मेरी कढ़ी अच्छी लगती है तो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। तो मैं इसमें डबल तड़का दूंगी। डबल तड़का देने के लिए मैंने लिया है आदू, मिर्ची, और इसको अच्छी तरीके से हम कूट लेंगे। आदू मिर्ची को एकदम अच्छी तरीके से कूट लेना है। मैंने चढ़ाया फ्राई पैन, उसके अंदर डाला तेल, थोड़ा सा राई और हींग, तेज पत्ता मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला है, और लविंग 4-5 नग, कढ़ी पत्ता 10-15 नग, और इसके अंदर मैंने डाला लाल मिर्च, और इसको अच्छी तरीके से हमने फ्राई कर दिया। इसी तरीके से कढ़ी फ्राई करना है। बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। देखिए कितना अच्छा कढ़ी बन के तैयार हो गया है। इसका कलर, इसका सुगंध इतना अच्छा आ रहा है, यही मन करता है कितनी जल्दी खा लूँ। और इसके ऊपर थोड़ा सा फिर से मैंने धनिया डाल दिया, और इसको लाल मिर्ची और नीमड़े के पत्ते से सजा दिया। इसी तरीके से कढ़ी बनाइए, खाइए, खिलाइए। तो कितनी अच्छी कढ़ी बनके तैयार हुई है। अगर आपको मेरी कढ़ी अच्छी लगती हो तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। मिलते अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा।